देखो, कलर मैचिंग टोपी अगर पहन लेती है तो तुमको भी मिलेगा करोड़ों का खाना। तो सबसे पहले आज चिंकी बेटी देखते हैं क्या जीत पाती है। अरे, गोल्डन टोपी पहनते ही इसको मिल जाता है करोड़ों का खाना, जिसमें कि मछली होता है और ये नाचने लगती है। अब तू आजा राहुल बेटे, देखते हैं तू क्या कर पाता है। अरे, ब्लू टोपी जैसे ही पहनता है इसको तो चिंकी मार मार के सुझा देती है और एक भी रुपया नहीं जीत पाता है। अब आजा तू एक लड़की, देखते हैं ये क्या कर पाती है। मुझे देखकर इग्नोर मत कर, मैं तेरे माता पिता की उम्र और लंबी कर सकती हूँ। उसके लिए तू वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दे और कमेंट में सच्चे मन से जय माता दी जरूर लिख दे। और ये जैसे ही लाल टोपी पहनती है इसको मिलता है करेला, जिसको खाने पर इसका मुंह भी करेला जैसा हो जाता है।